हाँ तो यार गाइस गुड मॉर्निंग। और आज है हमारा डे 4 उदयपुर ब्लॉक के लिए और हमने अभी होटल चेकआउट किया है और गाड़ी हमारी बहुत गंदी हो गई, इसको वॉश करवाएंगे आज। अभी हम बिल्कुल रेडी हैं जाने के लिए। हमने होटल चेकआउट कर दिया, सारा सामान हमने गाड़ी में रख दिया है और अब हम निकलते हैं सीधा फतेह सागर लेक पे। कुछ खाएंगे पियेंगे वहाँ से और उसके बाद हम डिसाइड करेंगे पहले फतेह सागर में बोटिंग करनी है या फिर पिछोला के अंदर जाएंगे। ठीक है, तो मैं आपसे मिलता हूँ सीधा फतेह सागर लेक पे और अभी चलते हैं। इस गाड़ी को वॉश करवाना है, गंदी हो गई गाड़ी। मैं कल जहाँ से ब्रेकफास्ट किया था सेम जगह से आज ब्रेकफास्ट कर लिया है और मैगी चाय आपको हर जगह मिलेगी। आप जहाँ जाए मैगी चाय आपको मिल जाएगी। और उधर उस तरफ मेरे फिश एक्वेरियम है, वहाँ पे हम नहीं जाएंगे। और वो आप मेरे सामने देख सकते हैं कैसे बोट जाती है पानी के अंदर, वो वाली स्पीड बोट है। तो काफी अच्छा लगता है बोट को देख के यहाँ पे। और यहाँ से भी ये जो आप थोड़ा आगे आएंगे नेहरू गार्डन आइसलैंड के लिए आपको यहाँ से बोट मिल जाएंगी। ये दोनों जो बोट हैं ये स्पीड बोट है। इनके प्राइसेस हम जाके चेक करते हैं कि कितने रुपए की ये मिलती हैं। बारे से तम पड़ेंगे हो। जाओ जाओ तुम उतरो, में बना रहा हूँ यहाँ तो बना। नहीं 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 ये आजा आजा। हैं? कैसा लगा? में बोटिंग कर ली है और काफ़ी मज़ेदार था बोटिंग करना फतेह सागर लेक में। हमने सोचा एक बार और करें, लेकिन यहाँ पर टाइम वेस्ट करने से अच्छा है। अभी बज गए हैं लगभग 12 और अब हमने ये सोचा है कि हम यहाँ से सीधा चलते हैं लेक पिछोला, वहाँ पे घूमते हैं और अगर वहाँ पे बोटिंग होती है तो बोटिंग भी हम लोग वहीं पे करेंगे, जिससे कि हम पिछोला घूम भी पाएंगे और दूसरी बार बोटिंग में जाए। काफ़ी मज़ा आया उस जेट बोट के अंदर, आप सबको आना चाहिए। और यहाँ पे ज़रूर आपको जेट वाली बोट में ही मज़ा आता है, बाकी जो सिंपल बोट है उसमें मज़ा नहीं आता है। इसलिए आपको जेट बोट ही लेनी चाहिए अगर आप यहाँ पर बोटिंग करने आ रहे हैं तो। 5 मिनट की राइड होती है लेकिन वो काफ़ी मज़ेदार होती है, आप बहुत उसमें एंजॉय करते हैं।
और जो नॉर्मल बोट है उसकी राइड 15-20 मिनट की होती है, लेकिन वो बहुत धीरे चलती है तो उसमें उतना मज़ा नहीं आता जितना जेट बोट में आता है। बाकी अभी हम चलते हैं पिछोला और देखते हैं वहाँ पे बोटिंग का कैसा क्या रहता है, और आपको बताते हैं कि पिछोला में और घूमने वाली क्या जगह है और हम कहाँ कहाँ घूम रहे हैं। हाँ तो यार गाइस, हम फतेह सागर से सीधा लेक पिछोला आ गए हैं और इसके अंदर वो वहाँ पे जग मंदिर है, आप उसके अंदर बोट से जा सकते हैं। और इधर ताज लेक पैलेस है और उधर वो ओबराय विलास है, तो आप वहाँ पे जा सकते हैं। हम यहाँ पे थोड़ी बहुत फोटो वोटो क्लिक करेंगे, फिर हम यहाँ से निकलेंगे। ये है लेक पिछोला और यहाँ पे आप ये सब पहन के राजस्थानी कल्चर वाली फ़ोटो वगैरह खिंचवा सकते हो। वहाँ विजय आइए घूम के मैं आपको फोटो दूंगा, उसी टाइम आपको ये बाल पीछे ले लूँगा दीदी आगे से। 150 में खींच के दोगे ना फोटो का 150 का भी है। ठीक है, और सबको भी दे दोगे? हाँ, जितना हार्ड लोग उतने छोट हो जाएगा ना। मैं ऐसे रेडी का ही ले रहा हूँ पूरा ही। ये फोटो 150 का है। दीदी नंबर बोलिए आप। और आप यहाँ से ये बोटिंग कर सकते हैं। लेक पिछोला में भी सेम उसी तरह से बोटिंग होती है जिस तरह से फतेह सागर में होती है। यहाँ की बोटों की टिकट की प्राइस कुछ अलग है और यहाँ पे 15 से 20 मिनट का एक राउंड होगा बड़ी वाली बोट के अंदर। और यहाँ पे मैंने इतनी देर से अभी स्पीड बोट एक भी नहीं देखी है, तो यहाँ पे केवल यही वाली बोट है। तो आपको इन्हीं में आपको 15-20 मिनट का राउंड होगा। ऑलमोस्ट 150-200 रुपये के आसपास की इनकी टिकट है। बाकी यहाँ पे हम लोग बोटिंग नहीं कर रहे हैं, हम लोग वापस एक बार फतेह सागर जा रहे हैं और वहाँ पे फिर से हम जेट बोटिंग करेंगे और उसके बाद हम उदयपुर से निकलते हैं और जाते हैं घर।